नंबर 1 भुजंगासन, गले की सूजन घटाकर श्वसन सुधारता है। नंबर 2 सेतुबंधासन, बंद श्वसन नलिकाएं खोलकर बलगम निकालता है। नंबर 3 मत्स्यासन, गले की खराश ठीक कर स्वर यंत्र मजबूत करता है। नंबर 4 धनुरासन, फेफड़ों की क्षमता बढ़ाकर सांस की ताकत सुधारता है। नंबर 5 शशांकासन, गले की जकड़न घटाकर कफ जमाव निकालता है। नंबर 6 हल्लासन, श्वसन तंत्र सक्रिय कर गले की नमी नियंत्रित करता है। नंबर 7 अर्धमत्स्येंद्रासन, गले का रक्त संचार सुधार कर खराश घटाता है। नंबर 8 पवन मुक्तासन, फेफड़ों से कफ का जमाव निकालता है और खांसी नियंत्रित करता है। नंबर 9 उष्ट्रासन, गले की शुष्कता घटाकर स्वर स्पष्टता सुधारता है। नंबर 10 सूर्य नमस्कार, पूरे श्वसन स्वास्थ्य को ठीक करता और रोग प्रतिरोध बढ़ाता है।